दोस्तों एयरप्लेन बटन तो सभी के फोन में होता है, मगर इसके अंदर का हिडन ट्रिक 99% लोगों को पता ही नहीं है। जब आप एयरप्लेन बटन को ऑन करते हो तो ना आप इंटरनेट चला सकते हो ना आप कॉल कर सकते हो किसी को। मगर इसके अंदर का हिडन ट्रिक जानना चाहती हो तो सबसे पहले फोन डायलर को ओपन करके डायल करना है *#4636#। डायल करेंगे ना तो फोन इन्फॉर्मेशन में जाएंगे, नीचे आपको दिखेगा मोबाइल रेडियो पावर, इसको आप ऑन कर दीजिएगा। अब इसका काम क्या है, यदि आप अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड में भी डाल देते हो ना, फिर भी आप अपने मोबाइल का इंटरनेट चला सकते हो 5G के स्पीड में। तो है ना कमाल का ट्रिक, जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, एयरप्लेन बटन में भी इंटरनेट चलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद